ये देखिए भाग रहा है। ये देखिए कितना बड़ा सांप है। इसने इस मेढक को अपना खुराक बना लिया है। आप देख सकते हैं। ये देखिए ये देखिए ये देखिए बहुत दूर भाग रहा है। ये देखिए ये धान के अंदर चला गया। ये अभी देखिए ये ऊपर ही है, मेरे तरफ देख रहा है। वो कुछ खा रहा है, वो मेढक को खा रहा है। मेरे तरफ ही है। देखिए उसका आवाज़ भी आ रहा है। ये देखिए धान के अंदर घुस गया। वो जा रहा है। आप देख सकते हैं कितना बड़ा सांप है। वो देखिए ये देखिए वो अपना खुराक लेके वहाँ पहुँच गया है। ऐसे भाग रहा है। उसका मेढक ही खुराक है। आप देख सकते हैं मेढक को। ये देखिए मेरे तरफ आ रहा है। मेरे तरफ आ रहा है। ये बहुत बड़ा सांप है। वाह।